الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سجد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المبين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز سامعين الكرام وحاضرين اهل السنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته आइए मराब कुछ सुनने और सुनाने से कबल आकाए नामदार मदीने के ताजदार हम गरीबों के गमखार दोनों मालिक दोनों जहान के मालिक व मुख्तार यानी कि जनाब अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ला वसलम के मुकदस बरगाम रुद पाक करते हैं अल्लाह मुसल सैदना शफियानाबीबनाबीबना व कबीबा क़ुलूबी वबारिक वलम सल सला वाह हबीबल सामा इकबाल फरमाते हैं की मोहम्मद से वफ़ा तो ने तो हम तेरे हैं की मोहम्मद से वफ़ा तो ने तो हम तेरे हैं ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक के शर्त अव्वल है मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक के शर्त अव्वल है अगर इसी में हो खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है मजजस्ज साम क्राम अभी अभी मैंने खुतबा मस्तुना के बाद एक अजीम मरूफ व मशहूर आयत करीमा ज़िमा तजबा ताहरा का तिलावत करने का शर्फ़ हासिल किया अल्लाह ताला अपने कलाम यानी कि कुरान मजीद फुरक़ोन हमीद मेरशाद फरमाता है इन इनकुन तुम तोहबुल तब्यूनी ए महबूब आप फरमा दीजिए आप कह दीजिए ए महबूब आप कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह की रजा हासिल करना चाहते हो अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह ताला तुमसे राजी हो जाए अगर तेरी ये ख्वाहिश है तेरा अरमान है कि अल्लाह ताला तुमसे खुश हो जाए फ़त्नी मेरे महबूब की तबा करो मेरी इतबा करो क़ुरान अजीम में अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह की रजा चाहते हो तो मेरे महबूब की इतब करो अ जब तुम मेरे महबूब की इतबा करने लग जाओगे मेरे महबूब की बताई हुई बातों पर अमल करने लग जाओगे युह बक अल्लाह तुमसे राज़ी हो जाएगा सुबह अल्लाह, सुबह अल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों, आखिरकार बात वहीं तक पहुँची कि अल्लाह को राज़ी करना है तो पहले मुस्तफ़ा को राज़ी करना होगा अल्लाह को खुश करवाना है पहले मुस्तफ़ा को खुश करवाना होगा अल्लाह की मोहब्बत दिल में दिल में बैठाना है तो पहले मुस्तफ़ा की मोहब्बत दिल में बैठाना होगा आइए मैं आपको एक हदीस पाक सुनाता हूँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु सल्हु तसलम ने शाद फरमाया ला लाज मन बल वाल वाल वना से अजमीन ये हदीस पाक है जिसका मफहूम यह है कि मेरे नबी सल्लल्लाहु सल्हु तसल् ने शाद फरमाया तुम में से कोई भी उस वक्त तक मोमिन कामिल नहीं हो सकते यानी कि हम में से हम गुलामों में से हम उम्मतियों में से हम सब मुखातब हैं तुम में से उस वक्त तक कोई मोमिन कामिल नेक पक्के अच्छे सुथरे मुसलमान नहीं हो सकते जब तक कि वो सबसे ज्यादा अपने औलाद से ज्यादा माँ बाप से ज्यादा रिश्तेदारों से ज्यादा अहलो अकारीब से ज्यादा यहाँ तक कि दुनिया के तमाम चीज़ों से ज्यादा मुझसे मोहब्बत हम मोहब्बत कहाँ करते हैं बस दावा करते जा रहे हैं हर दिन दावा करते हैं कि मैं अपने नबी के लिए जान दे दूंगा भाई जान बाद में दीजिएगा नबी के नाम पे नमाज़ पढ़िए आप नबी के फरमान पर अपनी ज़िंदगी गुजारिया आप जान अगर, अगर अल्लाह ऐसा वक्त दे आपको जान दे दीजिएगा लेकिन अभी आपके पास वक्त है आप आखरत की तैयारी कीजिए आप ईमान रखते हैं कब्र में नबी तशरीफ़ लाते हैं तो उसके मुलाकात के लिए क्या मामला क्या आपने इंतजाम किया है एक मरतबा बहलूल दाना एक कब्रस्तान के पास से बादशाह सलामत तशीफ ले जा रहे हैं उन्होंने देखा कि बहलूल यहाँ है बादशाह सलामत ने कहा अह बहलूल तुम्हारा अजीब मामला है कभी तुम मुझे बाजार में मिलते हो कभी जंगल में मिलते हो कभी कहाँ मिलते हो कभी यहाँ मिलते हो आज कब्रस्तान के पास कैसे अब वो उस बहलूल ने कहा बादशाह सलामत आज मेरी नियत हुई मेरा इरादा हुआ कि मैं आज जाऊँ और कब्रस्तान वालों और अल्लाह के दरमियान सुलह करा दूँ फिर बादशाह सलामत ने कहा तो क्या हुआ क्या मामला हुआ अब वो बहलूल कहते हैं कि ए बादशाह सलामत ये कब्र वाले तो रो रो कर निढाल हो गए हैं रो रो कर परेशान हो गए हैं आंखों से खून बहा रहे हैं अर ये अल्लाह की बारगाह में अपने रब के हुजूर माफी तलाफी कर रहे हैं कि अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर दे लेकिन वो करीम रब अब फरमा रहे फरमा रहा है कि ए कब्र वालों अब तुम्हारी बख्शिश नहीं अब तुमसे कोई सुलह नहीं तुमको वक्त दिया था दुनिया में तूने दुनिया में मुझे भूल गया और अब रो रहा है कोई फ़ायदा नहीं इस वाक्य से हमें और आपको नसीहत हासिल करनी चाहिए इबरत का मकाम है कि जब कोई बंदा दुनिया से चला जाता है उनके आमाल के सिलसिला मन्ते हो जाते हैं तो क्यों हम वक्त को गवाएं? बल्कि अभी हमारे पास वक्त है क़ीमती वक्त हैं हम इस दुनिया ही में अपने रब को राजी कर लें और तरीका कुरान ने इरशाद फरमाया कुरान में अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि तुम चाहते हो कि रब को राज़ी कर लो तुम्हारी ये ख्वाहिश है तुम्हारा अरमान है कि रब तुमसे राज़ी हो जाए कोई बात नहीं तुम अपने नबी की तुम अपने नबी की पैरवी करो तुम अपने नबी की शरीयत पर चलो तुम अपने नबी के इतवा करो रब तुमसे राजी हो जाएगा बड़ा आसान तरीका है लेकिन हम नहीं करते कितने मुकर हजरात से ये बयान सुने होंगे आप कहाँ अमल करते हैं इस कान से सुन कर के इस कान से ख़त्म कर देते हैं ऐसा हरगिज़ नहीं करे आज आप दुनिया में बच जाएंगे आखिरत में तो पकड़ होनी है उस दिन कहाँ जाएंगे जिस दिन लोग नफसी नफसी के आलम में होंगे आप कहाँ जाएंगे हम कहाँ जाएंगे मेरे मज्जत सामने कराम व अहले सुन्नत इबरत हासिल कीजिए ये दुनिया धोखा देने वाली दुनिया है इस दुनिया के पीछे न रहें बल्कि दुनिया को अपने पीछे करें अगर आप अल्लाह उसके रसूल के हो जाएंगे उसके हो जाएंगे दुन्या तो दुनिया आपकी हो जाएगी मेरे प्यारे है भाइयों, हम मुसलमान हैं सुनिए मुसलमान किसे कहते हैं हदीस पाक है अल्लाह के नबी ने फरमाया अल मनसलमन मन न मिल लानी हो जाती हैं मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़बान से दूसरे मुसलमान भाई को तकलीफ ना हो अब हम अपने हम तनहाई में जाकर के अपने गिरेबान पकड़ करके अपने गिरेबान के अंदर जहाँ और सोचिए कि क्या हमसे तो किसी का दिल नहीं दुखा हमारे हाथ से किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचा, हमारे जबान से किसी को अजियत तो नहीं पहुंची, अब हम गौर करें प्यारे वक्त है हमारे पास अभी अभी हम चाहें तो अल्लाह को राज़ी कर लें अगर अल्लाह राज़ी हो गया मुस्तफ़ा राज़ी हो गए हमारा आखरा तो दुनिया दोनों सवर जाएगा अगर वह दोनों नाराज़ हो गए आखरत दुनिया दोनों बर्बाद हैं मेरे प्यारे प्यार भाइयों हमें चाहिए कि नबी के फरमान के मुताबिक चलें अल्लाह के फरमान अमल करें हदीस से खुदसी पे अमल करें नबी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके से हमें रहने सहने खाने पीने सोने यहाँ तक के सफ़र करने मुक्म कयाम करने नमाज़ पढ़ने रोज़ा रखने जो भी आबादात हैं जिस अंदाज से मेरे नबी ने सिखाया और तरीके बताए उस अंदाज से हम करें फिर अ, फिर अच्छे और पक्के कामिल मुसलमान होंगे उसीव तो हमें चाहिए कि नबी वसल्लम के फ़रमान पर चलें लम इकबाल ने कहा कि मोहम्मद से वफ़ा तोने तोते हैं। अगर हमारे दिल में और हमारे कोई रिश्तेदार ही क्यों ना हो अगर वह नबी से बगावत करता है नबी का गुस्ताखे हमारा गुस्ताख है नबी का दुश्मन है हमारा दुश्मन है आप और हम किसी आलिम से मिलते हैं उससे अपना रिश्ता जोड़ते हैं क्यों वो आपका हकैकी बाप नहीं है हकैकी भाई नहीं है हकैकी बेटा नहीं है लेकिन हम कहते हैं हमारा इस्लाम इस्लामी भाई है क्यों नबी के रिश्ता से हम रिश्ता जोड़ते हैं कि नबी ने फरमाया कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है नबी ने फरमाया हक़ फरमाया हम उस पर अमल करते हैं तो प्यारे इस्लाम भाइयों जिस नबी के ज़रिए आप एक इस्लामी भाई से रिश्ता जोड़ते हैं तो क्यों ना हम नबी अलैहि वसल्लम से रिश्ता जोड़ें और हर वो काम से बचें जिससे नबी को ज़ीत पहुँचे जिससे नबी को तकलीफ़ पहुँचे इन्हीं चंद जुमलों के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ इन शुजल मज़ीद वक्त मिला अल्लाह ने वक्त इनायत फरमाया तो दीगर मौजुआत पे आपके सामने हजर खिदवत आऊँगा दुआ में याद रखिएगा अल्लाम आईकम वरमि वबरकू